संग्रामपुरातील चोरीला गेलेली चारचाकी बुलेरो वाहन तिसऱ्या दिवशी पातुर्डा रस्त्यावरील शेतात आढळली तामगाव पोलीस स्टेशन मध्ये गुन्हा दाखल बुलढाणा जिल्ह्यातील संग्रामपूर येथील साबिर टिंबक मार्ट फर्निचर दुकानासमोर महिंद्रा कंपनीचे बुलेरो पिकअप अज्ञात चोरट्याने चोवीस नोव्हेंबर रोजी मध्यरात्री चोरी केली होती मोहम्मद नाझीम शेख अयूब यांच्या मालकीचे महिंद्रा कंपनीचे बुलेरो पिकअप चक्र एम एच शून्य सहा जी सहाशे सत्त्याण्णव असलेले हे वाहन अज्ञात चोरट्याने लंपास केल्याप्रकरणी तामगाव पोलिसात अज्ञाताविरुद्ध गुन्हा दाखल करण्यात आला होता याबाबतचे सर्वत्र सीसीटीव्ही फुटेज चेक करण्यात आले होते तर सव्वीस नोव्हेंबर रोजी बेवारस अवस्थेत संग्रामपूर तालुक्यातील पातुर्डा रस्त्याच्या लगत एका शेतात तिसऱ्या दिवशी बुलेरो वाहन सापडले त्याबाबतची माहिती तामगाव पोलिसांना मिळाल्यावरून गाडी मालक व तामगाव पोलिसांनी घटनास्थळी जाऊन पाहणी केली आणि चोरीला गेलेली बुलेरो वाहन असल्याची खात्री झाली मात्र चोरट्यांनी बुलेरो पिकअपचे दोन टायर एक स्टेपनी जॉक पाने बॅटरी चॅन ब्लॉक सेल असे एकूण पन्नास हजार रुपयाचे आधी साहित्य लंपास केल्याचे दिसून आले गाडी मालकाच्या फिर्यादीवरून अज्ञात चोरट्याविरुद्ध तामगाव पोलीस स्टेशनला गुन्हा दाखल करण्यात आला असून पुढील तपास तामगाव पोलीस करीत आहे दयाल सिंह चौहान संग्रामपुर बुलढाणा चौबीस तारीख के शाम में गाड़ी हमने दुकान पे लगाए और घर पे गए उसके बाद में हम जब सवेरे आए फिर के रोज़ तो हमारो गाड़ी नहीं देखी हमने दोनों तीनों भाइयों को पूछा कि गाड़ी चीन लेके गई क्या तो बोले नहीं बाद में हमने फिर चौकसी करे तो हमारे ऐसा लगा कि गाड़ी चोरी गई उसके बाद हमने फुटेज देखते देखते का के का फाटे तक के हमको फुटेज मिले उसके बाद हमने पात्रोला के फुटेज फाटे के फुटेज निकालने के बाद ऐसा लगा कि गाड़ी पाथोड़ा गांव की तरफ गई लेकिन हमको देखने के बाद कुछ मिली नहीं गाड़ी उसके बाद में संग्रामपुर पुलिस स्टेशन को फ़ोन आया कि भाई ये ये गाड़ी बुधवार के रोज़ सवेरे कि यहाँ एक गाड़ी मंगलवार की शाम में गाड़ी यहाँ एक खेत में खड़ी हुई है पुलिस स्टेशन से हमको जानकारी मिली कि भाई तुम देख लो गाड़ी तुम्हारी है या किसकी हम गए स्पॉट पर तो वहाँ गाड़ी हमारी ही थी लेकिन जब गाड़ी देखे तो उसकी कंडीशन ऐसी थी कि उसके दोनों टायरें स्टेपनी सेल बैटरी और गाड़ी में जो सामान ऐसा चालीस से पचास हज़ार का नुकसान हो गया गाड़ी कौन सी थी गाड़ी बोलर और पिकअप उसके बारे में आपने रिपोर्ट दिया है ना हाँ पुलिस स्टेशन को रिपोर्ट दिया सोनू ने साहब ने अच्छा कोऑपरेट करे हमारा को उन्होंने तुरंत वायरलेस से भी मैसेज कर दिए थे हमारे सामने और उसके बाद उन्होंने गुना दाखिल करने के बाद उन्होंने बताए थे कि भाई दो दिन में हम तुम्हारे को कार्रवाई हो लेकिन वो दूसरे ही दिन हमारे आपको पता लग गया नुकसान हो गया गाड़ी का नुकसान कम ज़्यादा पचास हज़ार के आसपास।